Assalamu alaikum. Hello and welcome to our YouTube channel. If you remember, we were discussing something called Right to Information Act. And in the previous lectures, we basically went through something called the historical background of the RTI, the RTI movement in India, and what was the need for RTI in India and across the world. Thereafter, we also dealt with something called the salient features of the Act, in which we discussed one by one, what do you mean by information, what is the public authority, and what is the modus operandi, and what is the mode of operation of this Act, how does this Act particularly enable the citizens to acquire the information that is there lying with the government offices. And if at all there is any kind of denial by the government officer about the information disclosure, there were provisions for the penalty. And in the end, we dealt with something called exemptions from the RTI. That is, there were 11 items which could not be disclosed to the citizens, to the masses in general, because the matters are very sensitive. Then we also basically went through something called Section 8 Clause 2 and Section 22. In this particular video, we shall be discussing something called Central Information Commission. That is the nodal authority at the central level, at the national level, which is supposed to oversee the working of the Right to Information Act 2005. In this particular lecture, we shall be discussing about the structure, the function, the purpose of the Central Information Commission, and what are the various functions and the role that this commission plays in making RTI successful in India and making this a workable kind of a legislation. Remember, in this particular Central Information Commission topic, we shall also be taking in detail something called a Right to Information Amendment Act 2019. That is the kind of the changes that were made by the NDA government in the year 2019 in the structure, particularly in the powers and the functions, in the powers of the Central Information Commission. That makes that particular amendment very controversial. जिसके साथ हम ये सब चीजें करने के बाद डील करेंगे कि कैसे सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन के पावर्स को कम किया गया, उनकी जो है वो सर्विस कंडीशंस ऑफिशियल्स को जो दैट वाज कंप्लीटली पुट इन द हैंड्स ऑफ द गवर्नमेंट, वो हम डिटेल में देखेंगे कि वो कितना खतरनाक है एक ट्रांसपेरेंट गवर्नेंस मॉडल के लिए. बट फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन दरअसल आरटीआई के अंदर ही एक सेक्शन है, दैट इज सेक्शन 12. सेक्शन 12 बोलता है कि देयर शैल बी अ कमीशन एट द नेशनल लेवल मेड अंडर द प्रोविजंस ऑफ द एक्ट, दैट इज सेक्शन 12. वो ये काम करेगा कि वो देखेगा इस पर्टिकुलर लेजिस्लेशन की वर्किंग थ्रू आउट इंडिया, और बुनियादी तौर पे काम ये करेगा कि ये जो कमीशन होगा, अगर इसको खुद सेक्शन 12 ने बनाया तो इट इज अ स्टैट्यूटरी बॉडी. इट्स अ स्टैट्यूटरी बॉडी बिकॉज इट हैज बीन मेड बाय द आरटीआई एक्ट इटसेल्फ. इसका मकसद दरअसल ये है कि टू लिसन टू द कंप्लेंट्स, वो सारे कंप्लेंट्स और अपील्स को एंटरटेन करना, जितने भी कंप्लेंट्स और शिकायतें आती है या अपील आती है, निचली अथॉरिटी ने कोई डिसीजन दे दिया, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर ने कोई डिसीजन दे दिया, डिपार्टमेंट जो में जो ऑफिशियल्स थे पब्लिक अथॉरिटी, उन्होंने आरटीआई एप्लीकेशन के नतीजे में तुम्हें कोई डिसीजन दे दिया या कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराई, उससे तुम जो है वो मुत्तफिक नहीं हुए, तुम उससे ऊपर की अपेलेट अथॉरिटी के पास चले गए. फाइनली जिस अपेलेट अथॉरिटी के पास तुम आओगे अपनी अपील लेके या अपनी शिकायत लेके, उसको कहा जाएगा सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन. लेकिन सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के साथ साथ एक्ट ये भी बोलता है कि देयर शैल आल्सो बी अ स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन फॉर ईच एंड एवरी स्टेट, जो वही काम करेगा रियासत में, स्टेट में, जो कि सीआईसी काम करेगा मरकज में. क्योंकि वी नो वी आर अ फेडरल सेटअप. In a federal setup, there is a constitutional division of powers between the center and the state. Recall something called 7th schedule of the constitution. It's a threefold classification: the union list, the state list, and the concurrent list. So in a federal setup, we require bodies at both levels. We require CIC at the center. We require state information commissions at the state. हमें CIC के functions को समझना है, state information commission हमें खुद समझ आएगा.
ये कहता है सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, ये भी याद रख लीजिए आप कि आरटीआई का जो कानून था वो पूरे हिंदुस्तान पे अप्लाई होता है। आरटीआई 2005 इज एप्लीकेबल टू ईच एंड एवरी कंट्री, टू ईच एंड एवरी स्टेट ऑफ इंडिया, लेकिन बाय वर्चू ऑफ आर्टिकल 370 इट वाज नॉट एप्लीकेबल ऑन द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर बिफोर द एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370। सो वी हैड पास्ड इन द ईयर 2004 जम्मू कश्मीर आरटीआई, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2004, जिसको हमने बाद में रिपील कर दिया, और एनसी कांग्रेस के दौर में 2009 में वी ब्रॉट इन समथिंग कॉल्ड आरटीआई, जम्मू कश्मीर राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2009। बट सिंस 370 हैज gone, since we are no longer a state and we do not have that special constitutional position, now by virtue of August 5th abrogation, or what do you call that, revocation of Article 370, the RTI 2005, that is the law made by the parliament, is applicable to Jammu and Kashmir also, even if it had been a state. अब ये यूनियन टेरिटरी है, अब तो इस पर मरकज के कानून ही चलेंगे। 370 खत्म होने के बाद अगर ये स्टेट भी रहता फिर भी इस पर आरटीआई जो है वो है एप्लीकेबल होता। सो राइट नाउ आरटीआई इज एप्लीकेबल ऑन ईच एंड एवरी स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी। अब सीआईसी जो है, क्योंकि ये मरकज से ताल्लुक रखता है, लिहाजा ये कंप्लेंट जो है वो हेयर करेगा, अपील्स एंटरटेन करेगा हर उस मामले में जो मामला जुड़ा हुआ है सेंट्रल डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्री से। वो क्या हुआ, यूनियन लिस्ट, फॉरेन अफेयर्स, यानी जिस भी पासपोर्ट ऑफिस से रिलेटेड आपको कोई शिकायत है कि वहां आपको सही इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी, तो सिंस पासपोर्ट एटसेट्रा इट्स अ सेंट्रल सब्जेक्ट, इट्स अ सेंट्रल डिपार्टमेंट, यू विल गो विद द कंप्लेंट टू द सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। सिमिलरली इफ यू हैव अ सर्टेन कंप्लेंट और एन अपील टू बी मेड अगेंस्ट एन अथॉरिटी व्हिच इज देयर इन द डिफेंस सिस्टम, डिफेंस के जितने भी डिपार्टमेंट्स, फॉरेन अफेयर्स, कम्युनिकेशन, बैंकिंग, सेंसस, इंडियन ऑडिट एंड अकाउंट डिपार्टमेंट, ये प्रसार भारती, ऑल इंडिया रेडियो, दूरदर्शन, कम्युनिकेशन, इंडियन रेलवेज के ऑफिसेस, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ये सारे के सारे जो चीजें हैं दे फॉल अंडर द यूनियन लिस्ट। लिहाजा अगर सेंट्रल डिपार्टमेंट से कोई भी आपकी शिकायत है तो उस मामले में कौन गवर्न करेगा आरटीआई को, सीआईसी को। सिमिलरली इफ इट इज अ शिकायत और अ कंप्लेंट रिलेटेड टू सीपीएसयूज, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, आपको ऑयल इंडिया लिमिटेड से प्रॉब्लम है, आपको सेल से प्रॉब्लम है, गेल से प्रॉब्लम है, कोल इंडिया लिमिटेड से प्रॉब्लम है, ये जितनी भी कंपनियां हैं ये सरकारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं, लिहाजा ये पब्लिक अथॉरिटी है, और इनके यहाँ अगर आरटीआई के मामले में एक सिटीजन को कोई शिकायत है वो ये शिकायत और पर्ची लेके जा सकता है सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन के पास। सेंट्रल डिपार्टमेंट्स, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, और आपको ये चीज भी मालूम होगी द रिलेशन ऑफ द सेंटर विद अ यूनियन टेरिटरी इज नॉट फेडरल बट इट इज यूनिटरी। मरकज का यूनियन टेरिटरी के साथ रिलेशन जो है वो यूनिटरी है, वो कहीं फेडरल नहीं है। दैट इज द यूनियन टेरिटरीज आर डायरेक्टली अंडर द कंट्रोल ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट। सो ऑल द यूनियन टेरिटरीज अगर मामला जुड़ा हुआ है सेंट्रल डिपार्टमेंट से, सेंटर की पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग से और यूनियन टेरिटरीज से, तो इस मामले में जितनी भी शिकायतें हैं वो एंटरटेन करेगा कौन, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन। बिल्कुल इसी के वजन पर देयर शैल बी ए स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन। वो स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन क्या करेगा, वही एंटरटेन करेगा कंप्लेंट्स, अपील्स जो जुड़ी हुई है स्टेट के डिपार्टमेंट के साथ, जो जुड़ी हुई है स्टेट के डिपार्टमेंट फिशरीज के साथ, एनिमल हस्बेंड्री के साथ, लोकल गवर्नेंस के साथ, लॉ एंड ऑर्डर के साथ, पुलिस के साथ, गैम्बलिंग के साथ, ये सारी के सारे डिपार्टमेंट जो है वो स्टेट के डिपार्टमेंट्स हैं। अगर स्टेट के डिपार्टमेंट से शिकायत जुड़ी हुई है तो दैट विल गो टू एसआईसी। अगर स्टेट के पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स है, जो स्टेट के पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स है, गुजरात की पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, कर्नाटक की कोई कंपनी है, कोई सीमेंट कंपनी है, कोई ऑयल कंपनी है, तो उससे रिलेटेड कंप्लेंट जाएंगी एसआईसी के पास। लिहाजा पता ये चला कि सीआईसी हैज टू डू विद द सेंट्रल डिपार्टमेंट्स, इट हैज टू डू विद द सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, एंड इट हैज टू डू विद समथिंग कॉल्ड द यूनियन टेरिटरीज। अब मामला ये है
कि ये जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है इसका स्ट्रक्चर क्या है। याद रखिए यहां पे हम नहीं जिक्र करेंगे टेन्योर वगैरह की, पावर्स और सर्विस कंडीशंस की, क्योंकि उसके रिलेटेड आरटीआई 2019 ने कुछ चेंजेस लाई है। देयरफॉर वी शुड बी डिस्कसिंग इट इन डिटेल जब हम कंट्रोवर्सी डिस्कस करेंगे। एक्ट कहता है सेक्शन 12 कि ये जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन होगा इसमें एक होगा चेयरमैन, उस चेयरमैन को बुनियादी तौर पे बोलेंगे चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन। क्या बोलेंगे? चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन ऑफ द सीआईसी, एंड देयर शैल नॉट बी नॉट मोर देन 10 से ज्यादा नहीं होने चाहिए इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स। सो इट विल बी अ टीम ऑफ 11 मेंबर्स। एक चेयरमैन होगा जिसका नाम पड़ेगा द चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर ऑफ द सीआईसी of the Central Information Commission, and there shall not be more than 10 information commissioners of the CIC of the Central Information Commission. अब मामला ये है कि ये जो हम बुनियादी तौर पे ये बॉडी पढ़ रहे हैं ये क्या है? दरअसल इट्स अ मैकेनिज्म टू काउंटर करप्शन, टू ब्रिंग इन ट्रांसपेरेंसी। चाहे हमने विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट पढ़ा, चाहे हमने सीवीसी एक्ट पढ़ा, चाहे हमने लोकपाल एक्ट पढ़ा, हमारा बुनियादी मकसद यह है कि देयर शैल बी अ मैकेनिज्म इन टर्म्स ऑफ लेजिस्लेशंस, देयर शैल बी अ मैकेनिज्म इन टर्म्स ऑफ बॉडीज, इन टर्म्स ऑफ डिफरेंट ऑफिसेस, व्हिच विल अलाउ अस टू ब्रिंग इन मोर अकाउंटेबिलिटी इन द पब्लिक लाइफ। So something or some office which is there responsible to seek answers from the government of the day needs to have an independent functioning. क्योंकि अगर आपकी independent functioning नहीं रहेगी, then you will not be able to secure accountability and transparency from the government because you will act as a stooge of the government of the day. और independence का पहला जो prerequisite है, that is selection. अगर मुझे सिलेक्ट करने का पावर किसी ऑफिसर ए के पास है या पर्सन ए के पास है, उसी तक ये पावर है कि वो मुझे अपॉइंट भी कर सकता है और वो मुझे बर्खास्त भी कर सकता है, देन देयर इज नो पॉसिबिलिटी कि आई कैन एवर बी एबल टू बी सीकिंग आंसर्स फ्रॉम हिम। आई वॉन्ट बी एबल टू सीक आंसर्स फ्रॉम हिम बिकॉज आई विल ऑलवेज हैव दिस काइंड ऑफ फेयर कि ही हैज द पावर्स। इसी में तो पावर है मुझे अपॉइंट करने का और इसी में पावर है मुझे डिसमिस करने का, लिहाजा कभी ये नहीं हो सकता कि आई विल एक्ट एज अ न्यूट्रल प्लेयर। आई शुड ऑलवेज बी इन फेवर ऑफ हिम बिकॉज ऑफ द प्रेशर, बिकॉज ऑफ अदर कंडीशंस। लिहाजा सीआईसी और टेनआईसीज के मामले में पहला जो इंडिपेंडेंट फंक्शनिंग का उसूल ये था कि इनका सिलेक्शन कैसे होगा। याद रख लीजिए कि इनके सिलेक्शन के मामले में, अपॉइंटमेंट के मामले में, इट हैज नॉट बीन लेफ्ट एंटायरली एट लीस्ट डायरेक्टली इन द हैंड्स ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ द डे, बट इन ऑर्डर टू ब्रिंग इन सम काइंड ऑफ अकाउंटेबल प्रोसेस, वी हैव बेसिक सम काइंड ऑफ न्यूट्रलिटी इन द अपॉइंटमेंट प्रोसेस, वी हैव गॉन फॉर समथिंग कॉल्ड सिलेक्शन कमिटी सेटअप। यानी इस सीआईसी को और इन आईसीज को अपॉइंट करेगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, क्योंकि एवरीथिंग हैपेंस, एवरी एग्जीक्यूटिव एक्शन इज टेकन इन द नेम ऑफ द प्रेसिडेंट, ही इज द हेड ऑफ द स्टेट। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करेगा, बट सिंस वी आर अ पार्लियामेंट्री सिस्टम, व्हेन आई से प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इट एसेंशियली मींस प्राइम मिनिस्टर्स एंड हिज काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, बिकॉज इन अ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी द इलेक्टेड बॉडी इज द हेड एंड द पॉपुलरली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर एंड हिज मिनिस्टर्स आर सपोज्ड टू रूल। अब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तो है, इसका मतलब है गवर्नमेंट ऑफ द डे, लेकिन हेयर शैल बी अ कमिटी जिसकी रिकमेंडेशन पर ही प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो नाम अपॉइंट करेगा सीआईसी और आईसीज का। उस सिलेक्शन कमिटी में होंगे तीन बंदे, उसमें होगा प्राइम मिनिस्टर, खुद प्राइम मिनिस्टर, उसमें होगा लीडर ऑफ ऑपोजिशन, बट लीडर ऑफ ऑपोजिशन इन द लोकसभा विच इज द पॉपुलरली इलेक्टेड बॉडी। Leader of opposition in the Lok Sabha, we have had these governments, the 16th Lok Sabha and right now the 17th Lok Sabha that is going on, we are not having a leader of opposition because for leader of opposition you at least require 55 seats in the Lok Sabha and we do not have 55 seats secured by any party including Indian National Congress.
Congress only has 52 seats, three short of 55. So there were a number of changes made. Similarly, we made a change ki agar leader of opposition Lok Sabha ka nahi hai, technically leader of opposition usi party ka hota hai, jiske paas 1/10 of the seats ho. So वो तो किसी के पास है नहीं, इस वजह से अपॉइंटमेंट रुक गया था क्योंकि टेक्निकली एक बंदा मौजूद ही नहीं था. We said leader of opposition in the Lok Sabha or leader of largest party in opposition in Lok Sabha. इससे मसला हल हो गया और कांग्रेस जो है वो अपना बंदा अपॉइंट कर सकता है, या तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन या तो लीडर ऑफ द लार्जेस्ट पार्टी इन ऑपोजिशन, और होगा एक यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर, यानी यूनियन का जो कैबिनेट है उसमें से एक मिनिस्टर होगा. ये तीन बंदे होंगे जो एक नाम सजेस्ट करेंगे, उस नाम को अपॉइंट करेगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. कुल मिला के बाद फिर से पता ये चली कि पलटा भारी है इन द हैंड्स ऑफ द गवर्नमेंट, बिकॉज प्राइम मिनिस्टर इज अ पार्ट ऑफ द एग्जीक्यूटिव, यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर ऑल्सो. It is obvious that he will take the line taken by the Prime Minister. So it is in favor of the executive. Ye jo palta hai, it is tilted in favor of the executive. Nevertheless, leader of opposition, agar usse choice sahi nahi lagi, leader of opposition can raise his voice, can raise his dissent note, and based on that, then there is media, then there are public houses, then there are newspapers, and debate will come in ki jiska naam Prime Minister or Cabinet Minister forward kar rahe hai, he is controversial. Leader of opposition ne kaha tha, aap kisi ko bhi laiye, lekin falana officer ke bagair laiye. Then in a democracy, it is not always numberism, there is something called deliberative democracy. Agarche aapke paas seats kam hi hai, lekin government of the day par कानूनी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो नहीं है, बट इट्स अ मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन द गवर्नमेंट ऑफ द डे. इवन इफ दे हैव 303 सीट्स, दैट दे नीड टू गिव अ पेशेंट हियरिंग टू द पॉइंट्स रेज्ड बाय द ऑपोजिशन. और फैसला हर बार जो है वो कोशिश होनी चाहिए कंसेंसस से हो, ना कि मेजॉरिटी से हो. टेक्निकली उन पर कोई पाबंदी नहीं है कि लीडर ऑफ ऑपोजिशन की बात सुनी जाए, लेकिन बहरहाल सुनना तो है इफ इट्स अ मॉडल ऑफ डेलिबरेटिव डेमोक्रेसी. सो देयर आर थ्री people who basically forward a name and the president of India appoints that name. So this was basically the statutory body. Iska purpose kya tha? To hear the complaints and what was the selection process. Now come to something called qualification. Kya inke liye koi qualification bhi hai? Act ne kuch qualifications di hai. For example, वो कहता है कि ये जो CIC होगा चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और इसके जो 10 ICs होंगे, दे शैल बी पीपल हैविंग एन एमिनेंस स्टेटस ऑफ एमिनेंस एंड अ वाइड स्प्रेड नॉलेज एंड एक्सपीरियंस इन पब्लिक लाइफ. वो क्या हुआ पब्लिक लाइफ में, चाहे वो पब्लिक लाइफ में ब्यूरोक्रेट के तौर पे काम कर चुके हैं, चाहे वो काम कर चुके हैं किसी एनजीओ को चलाने के मामले में, चाहे वो अर्लियर किसी और चीज में लोगों एडमिनिस्ट्रेशन के साथ इन्वॉल्व था या नहीं. There shall be people which have widespread experience in public life, in administration, in science and technology, in mass communication, in public life. ये सारे जो लोग हैं इन्हीं में से अपॉइंट किया जाएगा इसको सीआईसी को या आईसीस को. मतलब ये जो क्वालिफिकेशन है बहुत ज्यादा वेग है. कुल मिला के बात ये है कि गवर्नमेंट ऑफ द डे जिसको चाहे दे कैन देन कैटेगराइज हिम दैट ही इज समवन हु हैड एन एक्सपीरियंस इन पब्लिक लाइफ, ही इज समवन हु वाज वेरी इंस्ट्रूमेंटल इन कैरिंग आउट दैट सिविल सोसाइटी मूवमेंट, ही इज समवन हु हैज हेल्प द गवर्नमेंट इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ अ सर्टेन वेलफेयर प्रोग्राम, ही इज अ मीडिया फॉर्मर मीडिया पर्सनल सो ही हैज एन एक्सपीरियंस एंड अ वर्क एक्सपीरियंस इन साइंस इन मास कम्युनिकेशन एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी. कुल मिला के बात ये है कि क्वालिफिकेशंस तो बहरहाल दी गई है और इन्हीं में से आइडियली चुनना है. आप हर किसी ऐरे गैरे को चुन नहीं सकते और सीआईसी और आईसी बना सकते हैं, अगर जो आपके पास पावर है, दे शैल हैव दैट काइंड ऑफ रिक्विजिट क्वालिफिकेशंस आइडियली. सो दिस इज द पर्पस सिलेक्शन एंड द क्वालिफिकेशन ऑफ द सीआईसी एंड द आईसी. नेक्स्ट वी वर सपोज टू डील विद द tenure, service conditions and powers, but we are not going to that because that is been amended in the RTI 2019 aur uske sath hum jo hai wo deal karenge detail mein. We shall now take over something called functions of the CIC.
So we're done with the structure of the CIC and how CIC and IC members are selected, elected, and how, what is the basically the qualification criteria for them. Now we shall be taking something called functions and powers of the CIC. उससे पहले आप याद रख लीजिए कि RTI बिल्कुल क्लियर कर देता है कि ये जो CIC है, इसका काम है to oversee the working of the RTI at the central level. यानी complaints सिर्फ central departments, complaints सिर्फ central public sector undertakings, वो financial institutions, चाहे banks हो या non-banking financial companies हो, जो कि fall करते हैं under the central government और union territories, क्योंकि union territories directly under the control of central होते हैं. बिल्कुल यही काम करेगा state information commission अपने departments के लिए और अपनी public sector undertakings के लिए और अपने institution जो उसके अंदर fall करते हैं. अब ये भी याद रख लीजिए कि RTI clearly बोलता है कि CIC will not have any jurisdiction on the SIC. CIC कोई भी complaint और कोई भी appeal नहीं सुनेगा, कोई भी appeal entertain नहीं करेगा जो उस order के खिलाफ हो जो order दिया था किसी State Information Commission ने. पता ये चला कि State Information Commission एक final authority है state level पर, उसका कोई लेना देना सेंटर से नहीं है, और सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन एक फाइनल अथॉरिटी है सेंट्रल लेवल का. ठीक है, लिहाजा एसआईसी के ऑर्डर्स के खिलाफ सीआईसी में आप अपील नहीं कर सकते. सीआईसी डज नॉट हैव अ ज्यूरिसडिक्शन. देयर इज अ क्लियर वाटर टाइट काइंड ऑफ द डिवीजन इन द पावर्स बिटवीन सीआईसी एंड एसआईसी, जो मैं हम आगे और भी डिस्कस करेंगे. अच्छा, फंक्शंस एंड पावर्स ऑफ द सीआईसी है क्या. पहला काम जो CIC करेगा वो रिसीव करेगा शिकायत, रिसीव करेगा कंप्लेंट, इंक्वायर करेगा कि इस कंप्लेंट में लिखा क्या है. ये रिसीव और इंक्वायरी ये उन कंप्लेंट्स में करेगा जहां पे एक इंसान आता है CIC के पास और कहता है कि मैं फलाना डिपार्टमेंट ऑफ द डिफेंस, फलाना डिपार्टमेंट ऑफ द फॉरेन कम्युनिकेशंस, फलाना पासपोर्ट ऑफिस, फलाना सेंसस ऑफिस, दूरदर्शन के फलाना ऑफिस में गया था और अपनी RTI फाइल करके गया था, लेकिन वहां जो है मैं RTI फाइल कर ही नहीं पाया क्योंकि ऑफिस वालों ने बोला कि वी डू नॉट हैव अ पोस्ट, वी डू नॉट हैव एन ऑफिशियल कॉल्ड पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर. हमने अपने यहाँ PIO अपॉइंट ही नहीं किया है, तुम्हारी RTI लेगा कौन. सो इफ यू आर नॉट एबल टू सबमिट एन RTI एप्लीकेशन बिकॉज ऑफ नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ द PIO और द APIO, यू कैन डायरेक्टली गो टू द CIC विद दैट कंप्लेंट इफ इट इज रिलेटेड टू द मैटर्स ऑफ द सेंट्रल डिपार्टमेंट. नंबर वन, आप यही कंप्लेंट लेके जा सकते हो और रिसीव करेगा CIC अगर आपने RTI दिया था, 30 दिन भी गुजर गए लेकिन आपको जो है वो इंफॉर्मेशन नहीं दी गई. दैट इज इफ 30 डेज आर पास, इट इज सेड दैट देयर हैज बीन अ रिफ्यूजल ऑफ इंफॉर्मेशन और विदाउट एनी वैलिड रीजन, या तुम्हें इंफॉर्मेशन नहीं दी गई जितने दिनों में दी जानी चाहिए थी. इंफॉर्मेशन अवेलेबल उनको करनी थी 48 आवर्स में क्योंकि ये लाइफ एंड लिबर्टी का मसला था. इंफॉर्मेशन में 30 डेज में करनी थी क्योंकि मैंने PIO के सामने दिया था. इंफॉर्मेशन 35 डेज में देनी थी क्योंकि मैंने APIO के सामने RTI एप्लीकेशन दे दी थी. इफ आई वॉज रिफ्यूज या सिरे से मना कर दिया कि आपको इंफॉर्मेशन नहीं दी जाएगी और कोई रीजन भी नहीं बोला कि ये सेक्शन 8 क्लॉज 2 का मसला था कि ये एग्जेम्प्टेड इंफॉर्मेशन है इसलिए नहीं दी, नो, आई हैव बीन क्लियरली रिफ्यूज कि वी विल नॉट गिव यू इंफॉर्मेशन. और इफ द इंफॉर्मेशन वॉज नॉट गिवन विद इन द स्टिपुलेटेड टाइम फ्रेम, दैट ऑल्सो मीन्स दैट द इंफॉर्मेशन हैज बीन रिफ्यूज. या अगर आपको लगे कि इंफॉर्मेशन जो दी गई है वो झूठ है, झूठी इंफॉर्मेशन है, डिस्टॉर्टेड इंफॉर्मेशन है, जो इंफॉर्मेशन मांगी थी वो इंफॉर्मेशन नहीं दी गई, इस मामले में आप कंप्लेंट लेके जा सकते हैं सीआईसी के पास और वो आपकी सीआईसी आपकी कंप्लेंट्स को क्या करेगा, एंटरटेन करेगा. अगर ऐसा भी मसला है कि बंदा जो है वो इसलिए नहीं दे पाया RTI की एप्लीकेशन दूरदर्शन के ऑफिस में, ऑडिट ऑफिस में, अकाउंट्स ऑफिस में, सेल स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ऑफिस में, ONGC गेयर के ऑफिस में, या किसी भी सेंटर की महारत्न नवरत्न की ऑफिस में, तो इसलिए नहीं दे पाया
because he was poor and he felt that the fee charged for this RTI application was unreasonable. Itna main de hi nahi sakta. RTI to khud stipulate karta hai. There shall be extremely low fee and there shall be no fee for the BPL. So if you feel that the fee charged was unreasonable, you can take that RTI application and go directly to the CIC if it's a matter concerning the central departments. ठीक है, अब ये याद रख लीजिए कि ये तो वो मामलात हुए जहां कोई गया CIC के पास एक पर्चा लेके एक कंप्लेंट लेके. इज इट पॉसिबल फॉर द CIC टू इंक्वायर इनटू द कंप्लेंट्स और टू ऑर्डर सम काइंड ऑफ एक्शन सुओ मोटो. सुओ मोटो मतलब ऑन इट्स ओन. जब कोई CIC के पास जाता नहीं है बल्कि CIC खुद खबर लेता है, अखबार से ले ले, न्यूज़पेपर से ले ले, न्यूज बुलेटिन से ले ले, या जनरल अवेयरनेस से इससे पता चले कि फलाने डिपार्टमेंट में PIO नहीं है, फलाने डिपार्टमेंट में इंफॉर्मेशन को रिफ्यूज किया जाता है, इट कैन ऑर्डर एन इंक्वायरी सुओ मोटो. एक्शन भी ले सकता है कौन? ये सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन. और इस पर्टिकुलर कमीशन के पास पावर्स है. पावर्स ये है कि जो ये अपने ऑर्डर्स देता है या अपने ऑर्डर्स देता है या कोई एक्शन प्रिस्क्राइब करता है, इस मामले में पब्लिक अथॉरिटीज के ऊपर ये जरूरी बनता है कि वो कंप्लाई करे इसके ऑर्डर को. वो कंप्लायंस क्या होगा? मान लीजिए कि CIC कहेगा पब्लिक अथॉरिटी को कि तुम्हारे यहाँ फलाना डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो ऑफिस है, फलाना सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो ऑफिस है, व्हाई डोंट यू हैव अ PIO, व्हाई डोंट यू हैव एन APIO, तुमने किसी बंदे को PIO का चार्ज क्यों नहीं दिया. टू सिक्योर कंप्लायंस ऑफ इट्स ऑर्डर्स इट हैज द पावर. It has the power that it can direct a public authority to appoint a PIO where there was no PIO. इसी तरीके से ये public authority को कर सकता है directions issue और कहेगा कि जिस format में information मांगी गई थी तुम उस format में नहीं देते, so आज के बाद जरूरी है that you should provide the information in a particular format and the public authority, whether it is a department or a public sector undertakings or a bank etc., it is obliged to do that. Because it's a public authority, सरकारी banks की बात कर रहा हूँ, it is a public authority, it is obliged कि वो CIC के order के मुताबिक act करे. और ये कर सकता है एक order issue in particular offices को, public authorities को. देखिए ये क्या जरूरत है कि हर बार कोई बंदा पहले RTI की application लिखे, फिर fees भरे, फिर उसके नतीजे में 30 दिन वेट करके इंफॉर्मेशन लेने. क्या ही अच्छा है कि अगर खुद ट्रांसपेरेंट मॉडल के हिसाब से काम करे पब्लिक अथॉरिटी, अगर इन्होंने रिक्रूटमेंट किया है, अगर इन्होंने जो है वो प्रोक्योरमेंट ऑफ द गुड्स किया है, कंप्यूटर खरीदे हैं, फर्नीचर खरीदा है या कोई और कंस्ट्रक्शन का काम किया है, व्हाई कांट दे फर्निश दिस इंफॉर्मेशन विदाउट एनीवन आस्किंग फॉर दिस इंफॉर्मेशन. क्या ये अच्छा नहीं है कि वो अपनी न्यूज़पेपर्स में दे दे, अपने ऑफिसेज में नोटिस बोर्ड पे चिपका दे, वेबसाइट्स पे चिपका दे कि ये मामला हुआ है. लिहाजा इस मामले में CIC ऑर्डर कर सकता इशू टू पब्लिश द इंफॉर्मेशन. इंफॉर्मेशन आप यहीं से पब्लिश इशू कर दीजिए और RTI को वर्केबल बनाने के लिए, कामयाब बनाने के लिए, why can't you have a structural support? Why can't you have an infrastructure support? Why don't you have people who are trained in computerizing the data? Why don't you put the computerized data on network? So you will have to make necessary changes in order to ensure a proper maintenance of records, in order to ensure a proper management of records, and in order to ensure a kind of successful working of the RTI. ये भी याद रख लीजिए कि सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन का ही ये पावर है कि जब एक PIO रिफ्यूज करता है इंफॉर्मेशन तो पेनल्टी लगा सकता है उस पर कौन? CIC. और पेनल्टी के मामले में हमने देखा ₹250 पर डे फॉर अ मैक्सिमम पीरियड ऑफ 100 डेज फॉर एवरी डिले. यानी हर एक दिन जो उसने डिले किया, अनरीजनेबल डिले किया, हर एक दिन में ₹250 की पेनल्टी और मैक्सिमम 25,000 यानी 100 दिन तक. वहां हमने ये भी देखा कि कोई क्रिमिनल लाइबिलिटी नहीं है. बहरहाल
इंपोज कर सकता है पेनल्टी, और पेनल्टी के मामले में इट कैन ऑल्सो बेसिकली रेकमेंड, खुद तो नहीं कर सकता, उस डिपार्टमेंट को रेकमेंड कर सकता है एक्शन कि इस पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर के खिलाफ आप डिसिप्लिनरी एक्शन लीजिए इफ ही इज persistently denying the information. अगर वो लगातार और आदतन refuse कर रहा है information, या गलत information दे रहा है, या distorted information दे रहा है. ये बात आप याद रख लीजिए कि CIC जो है, administratively it falls under the Ministry of Personnel, and Ministry of Personnel is a part of the Prime Minister's office. So Ministry of Personnel जो है, CIC अपने सालाना report जो है वो submit करता है central government को, जैसे कि NHRC वगैरह करता है, President को directly नहीं करता, कुछ लोग National Commission for Scheduled Caste, Scheduled Tribe वगैरह, they submit the CAG, they submit their reports directly to the President. Here what happens? They submit their annual reports to the central government. Union government को submit करते हैं, obviously Ministry of Personnel. Then the central government puts it before both the houses of the parliament. फिर पार्लियामेंट में उस पर चर्चा होती है, ऑपोजिशन भी मसले उठाती है, एंड देन एवरीवन गेट्स टू नो व्हाट इज द स्टेटस ऑफ द आरटीआई एंड द फंक्शनिंग ऑफ द सीआईसी. ये बात आप याद रख लीजिए कि सीआईसी खुद कहता है, सीआईसी का खुद सेक्शन 19 कहता है कि मेरे जो डिसीजंस है वो फाइनल है, मेरे डिसीजंस फाइनल है, मेरे डिसीजंस बाइंडिंग है, यानी जो मैं डिसीजन लेता हूं उसको मानना पब्लिक अथॉरिटी पे जरूरी है, और मेरे लिए हुए डिसीजंस के बाद मेरे डिसीजंस के खिलाफ अपील नहीं कर सकते आप सुप्रीम कोर्ट में भी. यू कैन नॉट फाइल एन अपील अगेंस्ट द ऑर्डर्स ऑफ द सीआईसी एज पर द सेक्शन 19 बिकॉज इट्स ऑर्डर्स आर फाइनल. बट डज दैट मीन कि सीआईसी ने फैसला दे दिया और अब इसका कुछ हो ही नहीं सकता? नहीं, सीआईसी के दिए हुए ऑर्डर्स के मुतालिक द सुप्रीम कोर्ट डज नॉट हैव एन एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन. It does not have an appellate jurisdiction. Article 132, 133, 134, civil matters, constitutional matters, criminal matters. But it is possible that the CIC ka order jo hai, it can be judicially reviewed through the writ petition. Aap writ issuing power jo hai, 139, Article 139 Supreme Court ka, uske zariye aur judicial review ke power ke zariye, you can basically take the order given by the CIC to the Supreme Court. Yehi mamla hai ki aap dekhoge ki CIC ke diye hue faisle ke khilaf Supreme Court mein sunwai chal rahi hai. Wahan appeal nahi hui thi, balki us order ka judicial review, yani by virtue of Article 13 and by virtue of Article 139 under the writ jurisdiction, you can basically go against the orders of the CIC to the Supreme Court also. ठीक है? However, legislative or technically हम कहेंगे कि as per section 19, the order of the CIC is final, not to be appealed, but judicial review हो सकता है. Appellate mechanism से आप Supreme Court जा नहीं सकते, writ mechanism और judicial review mechanism से जा सकते हैं. और ये भी याद रख लीजिए कि बिल्कुल यही functions to receive the complaints, not able to submit the information, false information, order an inquiry suo motu, provide direction to the public authority, submit the reports, decisions of the CIC final binding. Ye bilkul powers hai parallel of the State Information Commission. जो सीआईसी के पावर्स इधर है वो एसआईसी के पावर्स उधर है. अब ये बात याद रख लीजिए सिर्फ कि ये तय करना कि फलाना ऑफिस पब्लिक अथॉरिटी है कि नहीं. देखिए, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज उनमें तो कोई शक नहीं है, स्टैट्यूटरी बॉडीज उनमें तो कोई शक नहीं है, मरकज के डिपार्टमेंट, स्टेट के डिपार्टमेंट, वो सारे पब्लिक अथॉरिटी है. चौथा जो कैटेगरी था, एन एनजीओ विच इज कंट्रोल्ड एंड सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड बाय द एनजीओ, सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड बाय द गवर्नमेंट. दिस इज समथिंग विच नीड्स टू बी एसर्टेंड कि क्या ये एनजीओ, ये सब्सटेंशियल कितना होता है. इस मामले में कौन डिसाइड करेगा कि फलाना एनजीओ, सिविल सोसाइटी ग्रुप, ये पब्लिक अथॉरिटी है, लिहाजा आज के बाद इनको जो है वो पीआईओ बिठाना पड़ेगा और आरटीआई की एप्लीकेशन जो है वो लेनी पड़ेगी. इस मामले में द फाइनल अथॉरिटी, फाइनल एपिलेट अथॉरिटी टू डिसाइड कि फलाना ऑफिस इज अ पब्लिक अथॉरिटी आर नॉट, द डिसीजन लाइज विद द सीआईसी.
CIC is the final authority to decide whether a particular office falls under the definition of public authority or not. So this was CIC, its functions, powers, etc. Next, we will be dealing with the tenure and the service conditions of the CIC, but that will be taken up as a part of the RTI Amendment Act 2019.